कल का दिन ऐतिहासिक रहा। कल 2 नवंबर था और आप सभी को पता है कि कल आईसीसी वर्ल्ड कप जो वुमेन्स फाइनल टीम है, जो वुमेन्स वर्ल्ड कप है उसका जो है वो फाइनल था। और कहने की आवश्यकता नहीं कितनी शानदार भारतीय टीम ने खेला है, चाहे वो फील्डिंग को लेकर बात करे, चाहे वो बैटिंग को लेकर बात करे, चाहे वो बॉलिंग को लेकर बात करे, चाहे वो विकेट कीपिंग को लेकर बात करे। हर एक टीम हर एक जगह पे अपने आप को सर्वश्रेष्ठ तरीके से दिखाया है भारतीय टीम ने। 5 विकेट ले पाना दीप्ति शर्मा के लिए अपने आप में एक बड़ी बात थी, लेकिन वो शानदार चीजें रही और फाइनली भारतीय टीम जो है वो वर्ल्ड कप जीत चुकी है।